फ्रेंड, वेलकम आवर चैनल। आज करेंगे आई वॉवेल्स। इसमें कौन सा साउंड वर्ड है? आई टी साउंड वर्ड। देखिए इसमें, चलिए हम लोग भी बोलते हैं, आप भी बोल बोल के लिखिए। पी पी आई आई टी टी पीट। पीट पी पी आई आई टी टी पीट। पीट चलिए नेक्स्ट में लिखते हैं। टी चलिए नेक्स्ट लिखते हैं। पी पी आई आई टी टी पीट। पीट क्या था? पीट। पीट चलिए आगे नेक्स्ट बोलते हैं। एच एच आई आई टी टी हीट। हीट एच एच आई आई टी टी हीट। हीट चलिए आगे लिखते हैं। एच एच आई आई टी टी हीट। हीट चलिए नेक्स्ट क्या है? एफ एफ आई आई टी टी फीट। फीट एफ एफ आई आई टी टी फीट। फीट चलिए नेक्स्ट लिखते हैं। एफ आई आई टी टी फीट। फीट चलिए नेक्स्ट क्या है ये? एस एफ आई आई टी टी सीट। सीट चलिए लिखते हैं। एस एस आई आई टी टी सीट। सीट चलिए आगे लिखते हैं। एस एस आई आई टी टी सीट। सीट आगे क्या है ये? कीट। कीट के के आई आई टी टी कीट। कीट चलिए लिखते हैं। के के आई आई टी टी कीट। कीट टी सही से लिखो पहले। मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन का ही बटन दबाइएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो जब आएगा सो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे लिखते हैं। के आई आई टी टी कीट। कीट चलिए नेक्स्ट में ये क्या है? लीट। लीट एल एल आई आई टी टी लीट। लीट एल एल आई आई टी टी लीट। लीट चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में लिखते हैं। एल एल आई आई टी टी लीट। लीट मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन का ही बटन दबाइएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो जब आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मेरा वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। देखिए क्या था? पीट पीट हीट ही फीट फीट सीट सीट कीट कीट लीट। लीट बाय, थैंक यू।